हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे पास एक फ़ोन आया है जो कि मैं चेक कर रहा हूँ। डेड कंडीशन में फ़ोन आया है। तो धीरे धीरे किस तरह से डायग्नोस करना है वो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ आपको। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले क्या चार्जिंग में लगा के उसको देख लिया है कि देखेंगे यहाँ पे कुछ नहीं आ रहा चार्जिंग में लगा के। आप देख पा रहे होंगे। और दूसरी बात यहाँ पे देखेंगे, मैं अभी वोल्टेज वगैरह भी देखूंगा। देखिए 5 वोल्टेज आ रही है वहाँ पे। एक्चुअली मल्टीमीटर थोड़ा साइड हो गया, तो इसकी वजह से मैं आपको दिखा नहीं पा रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं मल्टीमीटर की वोल्टेज को मैं चेक कर रहा हूँ। मतलब मल्टीमीटर से मैं यूएसबी की जो वोल्टेज है उसको चेक कर रहा हूँ। तो यहाँ पे ये भी नहीं आ रहा है, तो देख लेते हैं यहाँ पे। और बैटरी की वोल्टेज को मैंने ऑलरेडी चेक किया, बैटरी की वोल्टेज भी ठीक है। और चार्जिंग में ला के मैंने ऑलरेडी दिखाया यहाँ पे कि आपको कि चार्जिंग में नहीं हो रहा है। तो उसका जो में सीधा सीधा हिसाब है कि यहाँ पे इसकी जो प्रॉब्लम है वो हमारी सीपीयू से प्रॉब्लम है। क्योंकि डीसी मशीन पे इसकी जो रीडिंग है वो हमारी 150 के करीबन वेरिएशन करती है। तो यहाँ मैं अभी इसको रिवॉल्व करने के लिए थोड़ा क्लीन कर रहा हूँ पेस्ट इसका। साफ़ करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर गंदा रहेगा या फिर पेस्ट रहेगा तो फिर इसे निकालने में थोड़ी दिक्कत होती है। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने क्लीन कर लिया। अब मैं धीरे धीरे किस तरह से मैं जो काम कर रहा हूँ देख सकते हैं। यहाँ आपकी जो हीट रहेगी वो करीबन 250 के अप्रोक्स रहेगी। ठीक है, 250 की हीट पर आपको कटिंग करना है, क्योंकि ये पेस्ट उतना हार्ड भी नहीं है। तो मैं नॉर्मली यहाँ पे इसको स्टैंड में फिक्स कर लेता हूँ, मदरबोर्ड स्टैंड में। और उसके बाद देखना मैं किस तरह से जो काम करूँगा आप देखने वाले हैं इसमें। तो यहाँ पे धीरे धीरे मैं इसको स्टैंड में फिट कर लेता हूँ। और यहाँ पे कटिंग करने के लिए आपको जो आपका कटर होना चाहिए, जो ग्लू कटर जो होता है, ग्लू कटर के बाद फिर आपको यहाँ पे कटिंग करना है। देखिए ये वीडियो थोड़ा सा लंबा है, क्योंकि मैंने सोचा थोड़ा सा अगर जानकारी देता हूँ तो शायद कुछ सीखने को मिले। तो यहाँ सीपीयू के पास जो हमारी यूएफएस लगी है उसको हम थोड़ा सा गार्ड कर देंगे, मतलब उसको थोड़ा ढक लेंगे। और यहाँ पे कटिंग कर रहे हैं, देख सकते हैं यहाँ पे कटिंग कर रहा हूँ मैं। धीरे धीरे आपको कटिंग करना है। दोनों जो व्यू में यहाँ पे दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पे, आपको अच्छी तरह से आपको दिखाई दे सके। कटिंग अच्छी तरह से करना है आपको। देख सकते हैं, शायद मुझे लग रहा है यहाँ पे कुछ लाइनें ब्रेक हो चुकी हैं। तो मुझे लगता है जो यहाँ पे मैंने गलती की है उसका शायद गलती का खामियाजा मुझे भुगतना पड़ेगा। क्योंकि यहाँ पे देखिए ऐसी कोई बात नहीं कि मुझसे कटेगा नहीं और आपसे कट जाएगा, ऐसा कुछ नहीं, हर किसी से कटता है। तो हो सकता है मैंने यहाँ पे काम जो है केयरफुली नहीं किया, तो आपको ध्यान देना है। देखिए काम बिगड़ जाता है वो अलग चीज़ है, लेकिन काम बिगड़ने के बाद भी अगर रिपेयर कर लेते हैं वो एक अलग चीज़ है। तो यहाँ पे आपको हमेशा ध्यान रखना है कि पेशेंस यहाँ पे खोना नहीं है। चलिए कोई बात नहीं, अगर यहाँ पे अगर माइक्रो जंपर भी हमें करना पड़े तो करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। और यहाँ पे 330 की हिट में हम इसको निकालने वाले हैं। देखिए धीरे धीरे इसको ऊपर कर रहे हैं और ये निकल चुका है हमारा ऐसी। और देखिए यहाँ पे मुझे लग रहा है जो मैंने बोला था कि यहाँ पे ट्रैक कट जाएगा, तो यहाँ पे 2 ट्रैक मिसिंग हो चुके हैं और एक रजिस्टर भी यहाँ से रिमूव हो चुका है। और सीपीयू भी ठीक से हमने देखा ठीक से लगा, और हम इसको भी क्लीन कर लेंगे, बढ़िया से क्लीन कर लेंगे। और क्लीन करने के बाद फिर हम उसको लगाने वाले हैं। तो सबसे पहले जो हमारा जो टारगेट रहेगा वो हमारा रहेगा माइक्रो जंपर करने का। उसके बाद हम धीरे धीरे बाद बाकी चीज़ों को करेंगे। तो उसको नॉर्मली क्लीन कर लेंगे। देख सकते हैं किस तरह क्लीन करना है। अब जंपर यहाँ पे लगाना है, घबराना नहीं है। यहाँ पे जंपर किसी से भी कट सकता है। जंपर नहीं, सॉरी, ट्रैक। ट्रैक जो होते हैं, जो ये ट्रैक या कोई रजिस्टर या कोई कंपोनेंट एक भी अगर मिसिंग हो जाए तो इस कंडीशन में हमारा फ़ोन डेड कंडीशन में चला जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक देखो रजिस्टर यहाँ पे नहीं मिल रहा है, एक रजिस्टर लगा होता है। और यहाँ पे एक जंपर है जो कि कट चुका है। तो उसको निकालने के बाद, साफ़ करने के बाद हम लोग यहाँ पे जंपर को लगाएंगे और कंपोनेंट को भी लगा देंगे। रजिस्टर साथ यहीं कहीं होगा, उसको निकाल लेंगे। तो धीरे धीरे क्लीन कर रहे हैं उसको, जैसे ही क्लीन हो जाएगा वैसे हम काम करेंगे नेक्स्ट। तो वीडियो पे बने रहिए, धीरे धीरे मैं काम को ऐसे कर रहा हूँ मैं। तो देखते हैं यहाँ पे धीरे धीरे हम क्लीन कर लेंगे। वीडियो से थोड़ा सा मैंने फास्ट कर दिया है इसमें। तो यहाँ पे धीरे धीरे हम क्लीन कर देंगे और देखते हैं यहाँ पे गंदगी को साफ़ करेंगे। देखिए क्लीन करने में भी आपको जल्दबाजी नहीं करनी है, क्योंकि जल्दबाजी अगर करेंगे आप तो फिर आपका काम ख़राब हो सकता है। कि जहाँ आपका एक जंपर टूटा है वहाँ पे आपके 2 जंपर टूट सकते हैं। तो यहाँ पे देखने फिर दोबारा मैं क्लीन कर रहा हूँ इसको बड़े तरीके से।
और आप देख पा रहे होंगे धीरे धीरे हमें यहाँ पे हमारी जो आयरन की जो हीट रहेगी वो हमारी 350 तक रह सकती है। इससे बोर्ड में कुछ डैमेज नहीं आएगा। देखिए अब इसको थोड़ा सा हम साफ़ कर लेंगे कॉटन से। कॉटन से क्यों साफ़ कर लेंगे, ताकि हमें अच्छी तरह दिखाई दे सके कि कहीं पे कोई दिक्कत है कि नहीं। जो कंपोनेंट हमारा मिसिंग हो चुका है उसे हमें लगाना है। देखिए यहाँ पर हमारी जो लाइन है थोड़ी सी कट चुकी है। यहाँ पे लाइन को अगर देखेंगे तो यहाँ पे लाइन थोड़ी हमारी कट चुकी है। ध्यान से आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे। तो मैं थोड़ा क्लीन कर ले रहा हूँ। यहाँ पे क्लीन करने के बाद हमें बाद बाकी लाइनों को चेक करना है। देखिए मैं धीरे धीरे पूरा क्लीन कर ले रहा हूँ, क्योंकि जितना क्लियर होगा उतना ही हमारा जो काम है वो अच्छा होने वाला है। देखिए धीरे धीरे क्लीन करना है, कोई हड़बड़ी नहीं करनी है, क्योंकि जल्दबाजी में हमारा कोई दूसरा कंपोनेंट या हमारी ट्रैक कट सकती है। तो ध्यान से देखिए यहाँ पे वहाँ जो ट्रैक कटी है पहले हम इसको क्लीन कर लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ट्रैक जो है हमने थोड़ी सी क्लीन कर रहे हैं, और क्लीन करने के बाद फिर यहाँ पर हम देखने वाले हैं कि कैसे हमें माइक्रो जंपर करना है। क्योंकि माइक्रो जंपर नहीं करेंगे तो हमारा फ़ोन रिकॉर्डिंग करने का भी चालू नहीं होने वाला है। कि पहले हमें क्लीन करके उस माइक्रो जंपर करना है, उसके बाद हम फिर आईसी को लगाएंगे रिवॉल्व करके। तो अच्छे से क्लीन कर लेना है। अच्छे से क्लीन करने के बाद ही हमें नेक्स्ट स्टेप में बढ़ना है, क्योंकि हमारे पास जो कंपोनेंट है वो शायद अंदर की तरफ चला गया, उसको हम निकाल लेंगे। और फिर उसके बाद नॉर्मली हम इसको कंपोनेंट के ऊपर भी माइक्रो जंपर करना पड़ेगा, क्योंकि कंपोनेंट का जो यहाँ पे कनेक्ट होता है वहाँ पर भी कुछ जगह थोड़ा मिसिंग हो गया है। देखिए यहाँ पे देखेंगे ध्यान से, जहाँ कंपोनेंट लगाते हैं उस मैं देखा कंपोनेंट कहाँ पर है। कंपोनेंट सब मुझे मिल चुका है। तो यहाँ पर रजिस्टर जो गिरा है वो रजिस्टर इसके अंदर ही है। तो थोड़ा मैं देख लेता हूँ, अंदर की तरफ रजिस्टर गिरा हुआ लग गया इसमें। जैसी वो देखिए यहाँ पे देखिए रजिस्टर यहाँ पे हमें मिल चुका है। वो रजिस्टर भी सेम वैल्यू का अगर नहीं होता है तो भी बहुत ज़्यादा बड़ी दिक्कत हो जाएगी। तो यहाँ पर रजिस्टर को हम एक साइड में रख लेंगे। और देखिए रजिस्टर जहाँ पर जो दूसरा पॉइंट लगा हुआ है वहाँ भी ट्रैक कटिंग है, और यहाँ पे 2 ट्रैक कटिंग है। एक जहाँ पर रजिस्टर लगता है वहाँ पे ट्रैक मिसिंग है, और जहाँ पे जगह लगता है वहाँ भी जगह भी डैमेज हो चुकी है। अब यहाँ पे 3 हमें एक जंपर करना है, 2 जंपर करने हैं यहाँ पे। एक यहाँ पे करना है और दूसरा हमें इस जगह पे करना है। तो दोनों जगह को हम थोड़ा सा कटर के में थोड़ा छील लेंगे। तो यहाँ पे धीरे धीरे आपको कटर की में थोड़ा साफ़ कर लेना है जो भी यहाँ पे गंदगी है, क्योंकि अगर साफ़ नहीं करेंगे तो फिर काम किस तरह से होगा। थोड़ा सा केयरफुली करेंगे। देखिए इन सब काम में थोड़ा पेशेंस रख के करना पड़ता है। ऐसा नहीं कि ट्रक कट गया फिर आपने थोड़ा भाई ये क्या हो गया फिर छोड़ देते हैं, कस्टमर को रिटर्न कर देते हैं। ऐसा नहीं करना है। ट्रैक किसी भी कट सकता है, कटने के बाद उसे रिपेयर करना ये बड़ी बात है। तो आपको पेशेंस रख के उसको रिपेयर करना है। काम हो या ना हो वो बाद में देखेंगे। फ़िलहाल जो हमें दिख रहा है फ़िलहाल उसके बेसिस पे हमने काम कर रहे हैं, और काम करके हमें इसका रिजल्ट भी निकालना है। क्योंकि कस्टमर जो पैसे देगा काम करने के देगा, आपको काम बिगाड़ने के नहीं। तो जो भी है चलो, एक छोटी सी गलती की वजह से, क्योंकि ये कटर मेरा न्यू था तो अंदाज़ा उसमें नहीं हो पाया इतना, इसलिए 2 ट्रैक ब्रेक हो गए। तो नया जो आता है जो कटर ये आता है तो थोड़ा देख लेना, सावधानी से करना है उसमें। तो ये ज़्यादातर फ्रेशर लोग से दिक्कत हो जाती है। तो जो भी है थोड़ी सावधानी करना है।
और कभी भी काम करते करते बात नहीं करनी है, गाना नहीं सुनना है, ये सब थोड़ा ध्यान देना है, क्योंकि ऐसा करने से काम आपका बेकार हो सकता है, जो कि मेरे साथ हुआ अभी फ़िलहाल। क्योंकि काम करते करते मैं थोड़ा फ़ोन पे बात कर रहा था, तो शायद हाथ थोड़ा फिसल गया और उसकी वजह से ये गलती हो गई है। तो उस गलती को सुधारना पड़ेगा, क्योंकि कस्टमर हमें रिवॉल्विंग के पैसे देगा, ये जंपर मान के नहीं देगा। तो ये काम हमारा एक्स्ट्रा हो चुका है। चलिए कोई बात नहीं, काम हमें करना है ठीक से। तो यहाँ हमने थोड़ी सी शोल्डरिंग इसमें थोड़ी सी लगा दी है, ताकि हम रजिस्टर को लगा सकें। देखिए रजिस्टर को लगा दी यहाँ पे ठीक तरह से हमने। रजिस्टर का एक सिरा मैंने लगाया यहाँ पे, और दूसरे सिरे पे हम जंपर करके यूवी दे देंगे इसमें, ठीक है। तो एक माइक्रो जंपर से कनेक्ट कर देते हैं, ताकि हमें दिक्कत ना हो। और जिन भाई लोग को भी दिक्कत होती है ऐसे सेट बनाने में, रिबॉलिंग के बाद फ़ोन ऑन नहीं होते हैं, या फिर डेट ट्रबल शूटिंग करनी है, तो वो हमारा ऑनलाइन ऑफलाइन कोर्स दोनों में से कोई भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको लगे कि हाँ हम लोग से कुछ सिखा सकते हैं तो ज्वाइन करिए, अन्यथा नहीं भी करेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। ये जंपर वायर नहीं लगाएंगे, क्योंकि ये जंपर वायर थोड़ा मोटा है। तो हम जो पतला आता है, इससे भी पतला जो नेकेड वायर होता है वो लगाएंगे, वो काफ़ी पतला होता है। तो यहाँ पे थोड़ी सी आपको सावधानी बरतनी है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे जो माइक्रो जंपर ठीक से से लगाना है, क्योंकि अगर ठीक से कनेक्ट नहीं हो तो हमारा सेट डेड कंडीशन में रहेगा, ऑन नहीं होगा। यहाँ देखिए, और यहाँ पे हमें कनेक्ट कर देना है इस तरह से। थोड़ा सा बैंड कर देंगे, यहाँ पे छूट जा रहा थोड़ा सा, तो ध्यान से लगाएंगे। पहले इस तरह लगा दें, फिर ऊपर की तरफ लगा देंगे, क्योंकि मेन हमें कनेक्टेड करना है ठीक से। तो थोड़ा सा साइड करके अब हम इसको शोल्डरिंग कर देंगे, ताकि हमारा अच्छे से शोल्डरिंग हो जाए। फिर छूट गया, चलिए अब बढ़िया से लग चुका है। अब यहाँ से कटिंग कर देंगे वायर को, और अब हम लगाएंगे हमारे रजिस्टर के ऊपर। और रजिस्टर पे लगाने के बाद हमें थोड़ा सा वायर थोड़ा सा बड़ा लेना है, ताकि टूट ना जाए। थोड़ा सा यहाँ वो ये कर देंगे, थोड़ा सा फोल्ड कर देंगे, और अब हम तार लगा देंगे। ये भी लग चुका है हमारा। अब हम साफ़ करके इसमें यूवी मास्क को अप्लाई कर देंगे, ताकि हमारा दूसरे टाइम पे हमारा जो है ये जंपर वायर ख़राब ना हो जाए। यहाँ से हम डिशल वायर से भी यहाँ से क्लीन कर देंगे, क्योंकि हमें ऐसे लगानी है। अगर थोड़ा मोटा रहेगा तो फिर हम लगाने में बहुत दिक्कत होने वाली है यहाँ पे। आप थोड़ा सा क्लीन कर लेंगे इसको, ताकि हम यूवी मास्क अच्छे तरीके से लगा सकें। बढ़िया तरीके से आपको क्लीन करना है। ये क्लीन हो चुका है, अब थोड़ा सा साफ सुखा लेंगे, थोड़ा सा सूख चुका है। अब हम इसमें यूवी मास्क जो है अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने धीरे धीरे इसको क्लीन कर रहा हूँ, और क्लीन करने के बाद हमें देखना है जो जंपर लगाना है उसको किस तरह से लगाना है, क्योंकि आप ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पे जंपर को लगाया है, और जंपर को लगाने के बाद यहाँ पे यूवी मास्क मैं देने वाला हूँ। उसके बाद हम यूवी से इसको थोड़ा सा यूवी लाइट के ऊपर रख देंगे, और उसके बाद फिर तब तक हम देखो यूवी मास्क इस तरह से आपको अप्लाई कर देना है। ज़्यादा नहीं देना, थोड़ा सा देना है आपको। उतना ही देना है कि हमारा काम बन जाए। ज़्यादा इसलिए नहीं देना है क्योंकि ज़्यादा देने से जगह मोटी हो सकती है, और अगर ज़्यादा मोटी हो जाएगी तो हमारी आईसी शायद नहीं बैठ पाए। तो इसलिए हमें थोड़ा सा देना है। और यहाँ पे आप देखेंगे कि अब मैं इसे सुखाने के लिए रख देता हूँ मैं यूवी लाइट के अंदर। और अब हम सीपीयू जो है, सीपीयू को रिवॉल्व करेंगे। तो सीपीयू वाला जो पार्ट है, हम सीपीयू को यहाँ निकाल लेते हैं, और निकालने के बाद हम यहाँ इसको रिवॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले सीपीयू को क्लीनिंग करना होता है। तो क्लीन करने के लिए हमारी जो हीट रहेगी यहाँ पे 300 की हीट रहेगी, और एयर यहाँ पे 0 यूज़ करूँगा मैं। और बाद में कि आपको अपनी हॉट एयर गन के अकॉर्डिंग यूज़ करनी है। और यहाँ पे जो हीट है वो 300 से ज़्यादा नहीं करनी है, क्योंकि आईसी के ऊपर डायरेक्ट हीट अप्लाई नहीं करना है। 300 से ज़्यादा करना ही नहीं है, क्योंकि 300 से ऊपर करेंगे तो हमारा सीपीयू डैमेज होने के चांस है। और यहाँ पे देख लेते हैं मैं जिस तरह से साफ़ कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं मेरे पास जो एक टूल कंपनी का एक कटर का जो ब्लेड है, उस ब्लेड की मदद से मैं क्लीन कर रहा हूँ धीरे धीरे।
और एकदम इजी तरीके से साफ़ हो जाता है। 300 की हीट बहुत ही पर्याप्त हीट है, जिसकी मदद से हम आराम से साफ़ कर सकते हैं। उसके बाद एक चांस में हम इसे रिवॉल्व करेंगे और इसको लगा के हम सेट को ऑन करके देखेंगे कि हमारा सेट ऑन होता है कि नहीं। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा ऐसे डिश होल्डर वायर से 280 की हीट हमारे आयरन की रहेगी। 280 हीट है, सुगुन का आयरन है। और मैं थोड़ा क्लीन करने का इसको रिवॉल्व करूँगा। जो देखिए, हर चीज़ को आपको आस्ते आस्ते करना है, कोई भी जल्दीबाजी नहीं करनी। जल्दीबाजी करेंगे तो आपका काम बिगड़ सकता है। यहाँ पे देखिए, हमने आईसी को निकाला, आईसी निकाल कर जंपर कटिंग हो गया। यहाँ पे फिर जंपर को हमने लगाया, जंपर भी हमने खूब फ्रेश क्लीन लगाया। इस तरीके से हमारा काम हो जाना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए, मैं इसको क्लीन कर लेता हूँ। आईसी को मैंने क्लीन किया है और हम इसको भी थोड़ा थिनर की मदद से थोड़ा साफ़ कर लेंगे, ताकि हमारी जो बॉल है ठीक से बन सके। तो स्टेंसिल देख लेते हैं, थोड़ा सा स्टेंसिल कहाँ रखा है। तो थोड़ा सा क्लीन कर लेते हैं इसको। तो यहाँ देख सकते हैं, जंपर जो हमने किया था माइक्रो जंपर, वो सूख चुका है। तो उसको थोड़ा साइड में रख देते हैं हम। और हमें अभी सीपीयू को रिवॉल्व करना है। रिवॉल्व करने के बाद हम फिर लगाएंगे। मैं यहाँ पे रीडिंग को चेक कर ले रहा हूँ, ताकि हमारी रीडिंग यहाँ पे ठीक है। थोड़ा सा हल्का हिल गया है, लेकिन अभी अपनी जगह से हिला नहीं है। तो रीडिंग हमारी बराबर आ रही है, जो कि ठीक है। क्योंकि रीडिंग अगर हमारे ठीक से नहीं आएगी तो फिर हम काम कैसे करेंगे, हमारा सेट ऑन नहीं होगा। तो यहाँ सीपीयू को हम क्लीन कर लेते हैं और फिर उसके बाद हम रिवॉल्विंग करेंगे। तो यहाँ सीपीयू हमारा बढ़िया तरीके से क्लीन हो चुका है और हम यहाँ पे अभी रिवॉल्व करने वाले हैं। और कोशिश करेंगे बिना किसी कटर की मदद से रिवॉल्विंग करें। कटर मीन्स इसकी बॉल को बिना काटे हुए हम रिवॉल्विंग करें। देखिए, रिवॉल्विंग एक ही दिन में परफेक्ट नहीं होती है। आपको धीरे धीरे आपको प्रैक्टिस कर करके, जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे उससे आपकी रिवॉल्विंग की स्किल ठीक होने वाली है। तो यहाँ पे ये वाला जो सीपीयू है, शायद 7125 में भी उस नंबर का 6125 शायद में भी ये सीपीयू, मैंने ध्यान नहीं दिया उतना, क्योंकि मैं एक्चुअली वॉइस ओवर कर रहा हूँ, तो इसी थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है। तो यहाँ ठीक है, मैं ज़रा रिवॉल्विंग कर लेता हूँ। यहाँ अगर देखेंगे तो मैं स्टेंसिल यहाँ पे लगा रहा हूँ, और आपको मैचिंग करके लगाना है बॉल टू बॉल। और यहाँ पे पीवीडी यूज़ कर रहा हूँ, उसकी 183C है, जो कि मैकेनिक का है। हम अच्छे तरीके से उसको पकड़ के रखेंगे ताकि हमारा हाथ हिल ना जाए, क्योंकि हिलने की वजह से हमारा काम बिगड़ सकता है। और यहाँ पे स्टेबिलिटी हमारी, हाथ को छोड़ना नहीं। देखिए, जिस तरह से मैंने पकड़ के रखा है, आप देख सकते हैं। और वन चांस में आपकी जो आईसी है, वो जैसे सीपी हो या फिर छोटी कोई भी पीएम आईसी हो, वो आपकी अड़े से रिवॉल्व हो जाएगी। देखिए, पेस्ट को मैंने फिल कर लिया और मैं यहाँ पे जो मेरी हीट रहेगी 300 इतनी होगी। और एक साइड से हीट देना है, एक साइड से हीट देंगे, आपकी जो आईसी है वो बड़े तरीके से रिवॉल्व हो जाएगी। देखिए, यहाँ हमारी जो आईसी है रिवॉल्व हो चुकी है। रिवॉल्व अगर होती है तो ठीक है, नहीं होती है तो हम दोबारा करते हैं। फ़िलहाल रिवॉल्व हो चुकी है, तो ठीक ही से अच्छे तरह से रिवॉल्व है। शायद इसमें एक बॉल मुझे लगता है अभी भी रह गया है। आप देखिएगा तो वहाँ पे एक बॉल उसके अंदर रह गया, तो एक बॉल को हम वहाँ से निकाल के दोबारा से उसके ऊपर फिल कर देंगे और हीट दे देंगे, तो हमारी बॉल लग जाएगी। ठीक है, तो यहाँ मैंने दोबारा से इसमें पेस्ट दे के थोड़ा सा हीट मारा, तो जो भी बॉल हमारी डिस्कनेक्ट है या फिर इधर उधर है या फिर नहीं लगी है, खाली वही बॉल हमारी यहाँ पे कनेक्टेड हो जाएगी। तो यहाँ पे इस तरह से भी आप, अगर बॉल आपकी छूट जाती है तो इस तरह से भी रिवॉल्विंग कर सकते हैं आप। देखिए, रिवॉल्विंग करना एक हैंड स्किल है और ट्रबल शूटिंग या ट्रेसिंग करना एक अच्छे लेवल का काम है, जो कि ट्रेसिंग सब लोग करते नहीं हैं, क्योंकि ट्रेसिंग करने में टाइम लगता है। तो रिवॉल्विंग एक हैंड स्किल है, जो कि आपको करते करते आ जाएगी, आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। लेकिन ट्रेसिंग भी जो है, आपको रेगुलर कुछ ना कुछ ट्रेस करना पड़ेगा फॉल्ट को। देखिए, यहाँ पे एक बॉल जो थोड़ी छूट गई है, तो इस बॉल को मैं थोड़ा सा सेंटर में करके थोड़ी हीट मारूंगा तो ऑटोमेटिक लग जाएगी। ये देखिए, आप ध्यान से देखें तो बॉल हमारी लग जाएगी, हमें कोई भी दोबारा से रिवॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है।
तो ऑलरेडी बॉल हमारी रिवॉल्व हो चुकी है, देख सकते हैं आप अच्छे तरीके से। और हम अभी इसे माउंट करने वाले हैं। यहाँ पर हीट हमारी 300 से हम 320-30 तक रख सकते हैं, आपकी हैंड स्किल के अकॉर्डिंग। ठीक है, जैसे आपकी हैंड स्किल है उसके अकॉर्डिंग आप काम कर सकते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं मैं थोड़ा सा हल्का पेस्ट दूंगा और पेस्ट के बाद मैं इसी को सेंटर टू सेंटर बिठाने वाला हूँ यहाँ पे। देखिए मैंने सेंटर टू सेंटर आईसी को यहाँ पे बिठाया है, देख सकते हैं। और मैं यहाँ पे हिट देने वाला हूँ। हिट हमारी मैंने आपको बताया कि 300 से लेके 330 तक आप यूज़ कर सकते हैं। काम अगर जल्दी करना है आपकी हैंड स्किल से 330-40 भी आप कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे बोर्ड की जो कंडीशन है उसके अकॉर्डिंग हमें काम करना है। तो यहाँ देख सकते हैं मैं हिट दे रहा हूँ अभी। और जैसे ही थोड़ा सा मुझे लगा कि अभी माउंट ये हो चुका है तो मैं थोड़ा सा इसको शेक कर दूंगा ताकि हमारा जो बॉल है वो अपनी बॉल टू बॉल कनेक्ट हो जाए ठीक से। देखिए यहाँ पे पेस्ट भी मैंने दे दिया है और हल्का सा मैं हिलाऊंगा, थोड़ा सा हिला दूंगा। देखिए कोई भी एक बॉल डिस्कनेक्ट होगा तो हमारा काम बिगड़ सकता है। तो यहाँ हमने अभी आईसी को लगा लिया है और हम अब थोड़ा ठंडा कर लेंगे फ़ैन की मदद से ताकि हमारा बोर्ड ठंडा हो जाए और हम चेक कर सकें हमारा काम बना है कि नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने सीपीयू को लगा लिया है, ठंडा भी हो चुका है और हम इसे अभी मदरबोर्ड में लगा के हम चार्जिंग से स्टार्ट करेंगे। वीडियो थोड़ा सा स्किप हो गया है और जहाँ तक मैंने इसमें चेक किया है सेट हमारा ऑन हो गया है, तो प्रॉपर ऑन शायद मैंने दिखा पाया हूँ क्योंकि वीडियो थोड़ा सा कट हो गया है। वैसे बहुत सारे वीडियो मैंने इसको लेके बनाए हैं, ऐसे फ़ोन को लेके जो हमारे कोरियर से आते हैं फ़ोन। यहाँ मैं रीडिंग को चेक कर ले रहा हूँ कि रीडिंग प्रॉपर बनती कि नहीं, क्योंकि पहले 700 की रीडिंग थी और जैसे हमने सीपीयू लगाया यहाँ पे 300 के करीब रीडिंग यहाँ पे आ गई। और अब हम यहाँ पे चार्जिंग में ला के चेक करेंगे। तो देखिए हमारा चार्जिंग आता कि नहीं देखते हैं। तो यहाँ पे कनेक्टर को हम जैक को लगा लेते हैं और देखेंगे हम अभी चार्जर लगा लेते हैं। और यहाँ पे देखिए एमआई का लोगो आ गया है और सेट हमारा ऑन हो चुका है, बैटरी हमारा 1% है। तो फ्रेंड्स थैंक यू।